जय श्री राम मित्रों आज मैं आप लोगों के लिए खांसी का ज़बरदस्त नुस्खा लेके आया हूँ। मित्रों, खांसी हम लोगों को कभी भी कहीं भी किसी मौसम में हो सकती है और हम इसी खांसी को दूर करने के लिए मार्केट से तरह तरह के महंगे दवाइयाँ खरीद के लाते हैं। फिर भी हमारी खांसी 1 सप्ताह 2 सप्ताह 3 सप्ताह कभी कभी एक महीना 2 महीना तक रह जाती है। मित्रों, इसी प्रकार की जिद्दी खांसी, पुरानी से पुरानी खांसी को दूर करने का एक बहुत ही ज़बरदस्त नुस्खा लेके मैं आया हूँ, जिससे कि आपकी पुरानी से पुरानी खांसी को जड़ से ख़त्म कर देगी। तो आइए मित्रों, देखते हैं कि इस नुस्खे को कैसे किया जाता है। सबसे पहले अमरूद के कुछ नए एकदम बिल्कुल नए अमरूद के कुछ पत्ते को लेते हैं, एकदम बिल्कुल नए इसको लेते हैं। इस पत्ते को लेने के बाद इस पत्ते को यूं बीच से ऐसे मोड़ देते हैं। ये बीच का जो ये मोटा सा भाग है, ये वाला, इसको हम काट के अलग कर देते हैं। तो देखिए मित्रों, मैंने अमरूद के नए 4-5 पत्ते को काट के इसके बीच के जो मोटी लकड़ियाँ टाइप की थी उसको काट के मैंने हटा दिया। अब ये सिर्फ पत्ते रह गए हैं। अब मित्रों, ये पत्ते को पूरा यूं ऐसे करके पूरा इसको गोल करके इसको हाथ में इस तरह से ऐसे कर देना है और इसको अपने मुंह में रख के चबाना है 1 से 2 मिनट तक। जब इससे पूरा रस निकल जाए, इसकी पूरी बारीकी हो जाए, छोटी मुंह में इस तरह से हो जाए, तो मित्रों हमें पानी गर्म करके रखना है। ये गुनगुने पानी है। इस गुनगुने पानी के साथ इसको खा जाना है। इस पानी को मित्रों धीरे धीरे करके पीना है। ऐसा दिन में 3 बार करना है, सुबह, दोपहर और शाम। मित्रों, ऐसा दिन में 3 बार करने से आपकी पुरानी से पुरानी खांसी एक ही दिन में समाप्त हो जाएगी। तो मित्रों, एक बार इस नुस्खा को बना के एक बार जरूर आजमाएं और अपने घर, आस पड़ोस और अपने मित्रों के साथ इसको शेयर करें। अपने मित्रों को भी बताएं इसके बारे में, इस नुस्खे के बारे में। और मित्रों, अगर हमारा वीडियो आपको अच्छा लगे तो इस वीडियो को शेयर करें, लाइक करें, अपने दोस्तों को इस वीडियो के बारे में बताएं। अगर इस वीडियो से रिलेटिव किसी प्रकार का कोई सवाल पूछना हो तो हमारे कमेंट में आके हमें सवाल पूछ सकते हैं, मैं इसका जवाब आपको दूंगा। धन्यवाद मित्रों।